أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. الحمد لله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. عزیز بہنوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج ان شاء اللہ تعالیٰ ہمارے سیرت کے اس لیکچر میں ہم قرآن کی 21 کو کنٹینیو کر رہے ہیں، جس میں ہم نے تبوک کا ذکر جو ہے وہ اس کا آغاز کیا ہے پچھلے ہفتے. ان شاء اللہ تعالیٰ اس کی مزید تفصیلات جو ہے ہم دیکھیں گے. ہم نے یہ دیکھا کہ تبوک جو ہے وہ ایک مشکل معرکہ تھا. کچھ ٹو تھری ویری ڈفرینشیٹنگ فیکٹرس تھے اس کے ایک مختلف ہونے میں. سب سے پہلی بات یہ، ایک انٹرنیشنل معرکہ تھا. آج تک مسلمانوں کا سامنا عربوں سے ہوا تھا، جو انہی کے جیسے لگ بھگ تھے. بہت تھوڑا تھوڑا بہت فرق تھا، طاقت کے اعتبار سے، وارفیئر کی ٹیکنیکس کے اعتبار سے، اسلحات کے اعتبار سے بہت زیادہ کوئی فرق نہیں تھا. تو یہ عربوں ہی سے جو ہے مٹ بھیڑ تھی. تبوک یہ پہلا موقع تھا جب ہم رومیوں سے جو ہے وہ مٹ بھیڑ کرنے جا رہے تھے. اور رومی جو ہے وہ انٹرنیشنل پاور رکھتے ہیں. ہم نے دیکھا کہ اس زمانے میں 7th century عربیا میں روم اور سسانت، دیٹ از دا پرشین امپائر، یہ دو بڑی جو ہیں امپائرز تھیں. اور مور اور لیس پوری دنیا میں، کم از کم اس خطے میں جو ہے، عرب اور ان سارے خطوں میں انہی کا توتی بولتا تھا. عربوں کی اپنی خود کی کوئی حکومت نہیں تھی، بلکہ ان کے اپنے ویسلز تھے جو انہوں نے قائم کیے ہوئے تھے الگ الگ جگہوں پہ، نجران میں، یمن میں، پھر غسانیوں کی، لکھمیوں کی. یہ ساری ڈیٹیلز جو ہیں ہم اس سے پہلے پڑھ چکے ہیں کہ کیا پولیٹیکل حالات تھے. تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ کہیں پر جو ہے، اور ان کی آپس میں برابر لڑائیاں جاری رہتی تھیں. تو کبھی جو ہے پرشنز جو ہیں وہ عروج پہ آ جاتے تھے، رومیوں کو شکست دے دیتے تھے. کبھی رومی جو ہے وہ غلبہ پا لیتے تھے اور پرشنز کو مغلوب کر دیا کرتے تھے. ہم نے وہ ساری ڈیٹیلز بھی دیکھی سورت الروم کی. اب ہم یہاں پر آئے کہ ایک بہت بڑا چارج جو مسلمانوں پر، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر اور اسلام پر لگایا جاتا ہے اورینٹلسٹ رائٹنگ میں، وہ یہ بھی ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں ایک تو امپیریلزم، ایک امپیریلسٹک گول رکھتے تھے. یعنی ایک کے بعد دوسرا علاقہ فتح کرنا چاہتے تھے. اب انہوں نے عرب فتح کر لیا، اب ان کی نظریں جو ہیں عرب سے باہر جانے لگی. تو یہ کیسے نبی ہیں جو لوگوں سے لڑائیاں کرتے ہیں اور اپنے امپیریلسٹک جو ہیں ایمبیشنز رکھتے ہیں. اس قسم کی جو ہے امپریشن دیا جاتا ہے ان ساری جنگوں کو، خاص طور پر جو جنگ تبوک اور یہ والی جو جنگیں ہیں ان کو ریفرنس بنا کر کے. دیکھیے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو پروجیکٹ تھا وہ دراصل امپیریلسٹک تھا. وہ اپنی حکومت جو ہے وہ جو مانا چاہتے تھے، اور بس اسی لیے جو انہوں نے یہ مذہب اور یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ کہیں. اب دیکھیے، یہ چارج جو ہے مناسب ہوتا اگر اس زمانے کی، اگر آپ حالات سے واقف نہیں ہیں یا اس زمانے کی جو پولیٹیکل ریالٹیز ہیں اگر آپ اس سے نا واقف ہیں، اور اس لاعلمی کی وجہ سے آپ صرف اس بات کو لے کر کہیں کہ ایک لوگ جو ہے بڑی چین و سکون سے رہ رہے تھے اور سیریا کے قریب جو تبوک کا علاقہ ہے، وہ ہم نے اس کی میپ بھی دیکھا، اس کی پوزیشن بھی دیکھی ہے کہ وہ تبوک کہاں تھا. تو اب جو ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے سب لوگ اچھے سے، بہت ہی شانتی سے رہ رہے تھے. آپ تسلم آر آپ تسلم نے یہ ساری شانتی اور امن سکون جو ہے وہ غارت کر دیا. اگر واقعی ایسا ہوتا تو ہاں، ہم کہہ سکتے تھے کہ آپ تسلم کے امپیریلسٹک جو ہے امبیشنز تھے. ہم ایک بہت بڑی ریالٹی کو فگیٹ کر دیتے ہیں جب ہم ایک بہت بڑی ریالٹی کو، ایک بہت اہم حقیقت کو فراموش کر دیتے ہیں جب ہم اس بات کو مد نظر نہیں رکھتے کہ اس زمانے کا قانون یہ تھا کہ ہر کسی کو جو ہے اپنے دفاع کے لیے آفینسو جو ہے وہ اختیار کرنا پڑتا تھا.
आपको क्या लग रहा है, ये रूमी और जो बाइजेंटियन और जो पर्शियंस के दरमियान हो रहा था कॉन्स्टेंट, यू नो, कभी ये मगलूब होते कभी वो मगलूब होते, तो ये क्या था? ये कोई स्पोर्ट्स था, कोई ओलंपिक्स चल रहा था? नहीं, बल्कि दैट इज और दैट वॉज द रियालिटी ऑफ दैट टाइम, कि दुनिया में जो है अपने आप को बरकरार रखने का यही एक जरिया था कि आप जो है ऑफेंसिव अख्तियार करें। आपको क्या लगता है, बाबर जब आया है इंडिया तो वो क्या मुसलमानों और क्या वो हिंदुओं से लड़ने आया था? बाबर जब इंडिया आया है तो उसकी लड़ाई हिंदुओं से नहीं हुई है, उसकी लड़ाई इब्राहिम लोधी से हुई है। अब अगर मजहब को बुनियाद बनाया जाएगा तो आप देखेंगे कि बाबर भी मुसलमान और इब्राहिम लोधी भी मुसलमान। तो एक बहुत गलत इम्प्रेशन के तहत जो है हम इंडिया की भी हिस्ट्री पढ़ते हैं। ओके, आई एम जस्ट ब्रांचिंग आउट यहाँ पर, लेट्स स्टिक टू द तबूक। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है एक एक ये इस उस दौर में हम बात कर रहे हैं जब आपका सर्वाइवल ही इस बात पर मुनासिर है कि हाउ डू यू कीप योर एनिमीज एट शो, आप किस तरह से अपने एनिमी को जो है दूर रख रहे हैं अपने से। दुनिया में कोई ऐसा कन्वेंशन, दुनिया में कोई ऐसी ट्रीटी, दुनिया में कोई ऐसी जो है कॉमन टर्म्स नहीं अभी तक हुई है कि हर कोई जो है वो अपने इलाके में महफूज और अपने एरिया में रहे। अगर कोई दूसरा आके ऑफेंसिव करेगा तो आपका इलाका जो है वो आपसे छीन लेगा। अब इस कॉन्टेक्स्ट में जो है आप नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इकदाम को देखिए, इस रियलिटी के पेश नजर देखिए, तो फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास और क्या ऑप्शन है? दिस इज नॉट एन इम्पेरियलिस्टिक एम्बिशन जिसके तहत नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो जो अरब जज़ीरतुल अरब से निकलकर अब जो है रूमियों को फेस करने जा रहे हैं। अगर अगर कुरान करीम की आयात आप देखें, अगर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पूरा नैरेटिव हम पढ़ें जो कुरान करीम पेश करता है ईसाइयों के लिए, वो इस कदर दिल पजीर है, वो इस कदर जो है ईसाइयत को जो इज्जत जो मकाम मुसलमान और इस्लामिक लिटरेचर ने दिया है वो किसने दिया था? कब मैंने जूश हिस्ट्री तो इट्स सो ब्लडी, यू नो, विद क्रिश्चियंस, वो तो नऊजुबिल्लाह ईसा अलैहि सलाम को गाली देते हैं कि ये तो, यू नो, ये तो एक गाली है ईसा अलैहि सलाम, और उनकी माँ के ताल्लुक से उन लोगों ने क्या क्या किया और फिर उनको कत्ल तक कर दिया। तो ये इस्लाम था, यू नो, जिसने आके ईसा अलैहि सलाम की भी तौकीर की। तो न सिर्फ ईसा अलैहि सलाम की तौकीर बल्कि ईसाइयों का जो डिस्क्रिप्शन कुरान करीम में दिया हुआ है उसको पढ़ के आपको लगेगा कि दुनिया में सबसे ज्यादा अल्लाह रब्बुल आलमीन से, यू नो, ताल्लुक रखने वाले और बहुत ही ज्यादा, यू नो, मुशफिक दिल रखने वाले लोग यही हैं। ऑल राइट, बहुत शफीक और शफकत रखने वाले, एंड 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 दैट्स सो ट्रू। आई मीन आज भी आप अंदाजा लगाएं, अगर हम ह्यूमन हिस्ट्री को उठा के देख लें, एक औरत ही की एग्जाम्पल देख लें आप, मदर टेरेसा। ऑल राइट, आई मीन ऐसी औरत या ऐसा मर्द भी हमें मिलेगा हमारी हमारी अपनी कम्युनिटी में जिसने अपनी जिंदगी की बेहतरीन साल जो है एक ऐसी कंट्री को, जर्मनी को छोड़ के जो है वो हमारी कंट्री में आती है वो, और किसको किसको सर्व करने के लिए आ रही है? जिनको लेप्रसी है, जिनको जुजाम है, और फिर ये कि वापस नहीं गई, उसने अपनी जिंदगी मर गई। आई मीन उसके पास इतनी सारी, लाइक यू नो, जो जिसको बोला जाएगा उसके जो कनेक्शन, उसकी जो ताकत थी वो ये थी कि वो एक उंगली का इशारा करती और दौलत के अंबार जो है उसके सामने ढेर कर दिए जाते, पर वो कैसी जिंदगी गुजारती थी? वो अपने कपड़े खुद धोती थी। तो ऑफ कोर्स, लाइक यू नो, सो दैट वाज अ कन्विक्शन, यू नो, एंड दैट वाज अ डिवोशन फॉर हर बिलीफ। तो ऐसे लोग जो है वो ईसाई खुद खुद कुरान करीम जो है वो बहुत ही बेहतरीन लाइट में ईसाइयों को जो है वो पेश करता है कुरान करीम में। तो वर्ज ये कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसा नहीं था कि आए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शुरू कर दिया कि देखो ये इतने बुरे लोग हैं, ये इतने बुरे लोग हैं, ये इतने बुरे ईसाई इतने बुरे हैं और जूज इतने बुरे हैं और मुशरिक इतने बुरे हैं, तो चलो आप सबके साथ लड़ाइयाँ करेंगे। नहीं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कभी मौकफ नहीं रहा। फेथ के और मजहब के जो नैरेटिव है उसके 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 पस मंजर में जब आप देखते हैं कुराने करीम किस तरह से ईसा अलैहि सलाम को, ईसा अलैहि सलाम की वालिदा को, इनफैक्ट कुराने करीम के जो अल्फाज हैं मदर मेरी के लिए वो कितने हाईली प्रेज्ड वर्दी है। ऐसे अल्फाज जो खुद बाइबल में इस्तेमाल नहीं हुए हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि वह कालतिल मलाइकतु या मरियमो इन्नल्लाह सफाकी व तहरकी व सफाकी अला निसाइल आलमीन,
मलाइका जो फरिश्ते हैं, याद करो उस वक्त को जब फरिश्ते आए और उन्होंने मरियम से कहा, यू नो, कि अल्लाह ने तुम्हें चुन लिया और तुम्हें बरगजीदा कर दिया है दुनिया जहां की तमाम औरतों पर। तो ये कुरान करीम की आयत मरियम के लिए नाजिल हुई, खदीजा तुल कुबरा के लिए नहीं नाजिल हुई, फातिमा तुज जहरा के लिए नहीं नाजिल हुई, मरियम के लिए नाजिल हुई है। तो उसी से आप अंदाजा लगाएं कि कुरान करीम ने किस कदर जो है उन्हें उन्हें जो मकाम दिया है, यू नो, अल्हम्दुलिल्लाह। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि, ये तो ये बात बिल्कुल बिल्कुल वाज़ है। तो फिर अब ये इकदाम रूमियों से, यू नो, के खिलाफ जंगी कार्रवाई, तो इसके लिए आपको ये याद रखना होगा कि देर इज नो अदर ऑप्शन। आप मुझे बताएं, यू नो, कि क्या ऑप्शन रह जाता है आपके पास अगर आप एक ऐसी दुनिया में रह रहे हैं जहां पर द बेस्ट डिफेंस इज ऑफेंस, और अगर आप नहीं करेंगे तो एनीवेज, यू नो, आप हड़प कर लिए जाएंगे। और हमने ये कॉन्टेक्स्ट देखा कि कैसे जो रूमी थे, जो उन्हें ये लगने लगा था कि अच्छा ये ताकत, ये नबी की ताकत जो है वो फैल रही है, उन्होंने पूरे जजीरतुल अरब को जो है अपने जीरे निगी कर दिया है, तो और उनके भी तो उनसे मफादात वाबस्ता थे, जो लाखमी थे, जो गस्सानी थे, ये अलग अलग नवाब थे, यू नो, जो पर्शियन और रोमियो के जीरे तहत काम किया करते थे। तो ये एक बहुत ही गलत चार्ज है जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर लगाया जाता है, इस्लाम पर लगाया जाता है, एंड वी ऑल शुड बी वेरी क्लियर। उसके बाद अब ये बात क्लियर हो गई, वाजे हो गई, तो अब हम तबूक के खास तौर पर जो है डिटेल्स है उसको कुछ देख लेते हैं। देखिए, यहाँ पर आपके सामने चार्ट जो है मैंने रखा हुआ है, और इस चार्ट में हमारे पास जो है तादाद है, ये जो वर्टिकल कॉलम है इसमें तादाद है, यू नो, आर्मी की या मेन की तादाद है, फौज की तादाद, अप्रोक्सीमेट है, ठीक है। तो हमने हमने देखा कि बदर में जो है कुछ 305, 313 इतनी तादाद है। ये वो लोग हैं जिन्होंने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ शिरकत फरमाई है। ओहद आते आते ये तादाद देखिए पूरी डबल हो गई, दैट इज इंक्रीज ऑफ 50%। ऑल राइट, बदर टू के मकाम पे हालांकि कोई लड़ाई नहीं हुई थी, लेकिन हम सब जानते हैं कि बदर टू की क्या डिटेल्स हैं। तो बदर टू में तादाद जो है वो 1500 हो गई है। ट्रेंच में हमने कोई तादाद इसलिए नहीं लिखी खंदक में, कि उसमें हमने डिफेंसिव किया, कोई फौज हमको बाहर नहीं ले जानी पड़ी, मदीना में रहकर जो है हमने अपनी मुदाफियात का सम्मान किया। हुदैबिया में जो है ये तादाद 1000 हुई, प्रोबेबली इसलिए भी कि उस वक्त लोग हुदैबिया जो है वो बहुत ही वॉज अ सरप्राइज इन अ वे कि हम किसी मौरके पे नहीं जा रहे थे, बल्कि हम उमरा करने जा रहे थे, और फिर जो है पैक्ट ऑफ हुदैबिया या जिसे कहेंगे सुलह हुदैबिया जो है वो पेश आई। उस वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ 1000 लोग थे जो चले थे। इसके बाद हम आ रहे हैं सीरियन और मक्कन जिसे कहा जाएगा, यू नो, सीरिया में जो आपसे सल्लम ने फौज जो है वो भिजवाई थी वो तकरीबन जो है 3000। सो प्लीज डोंट माइंड, यू नो, माई अप्रोक्सीमेशन कि वो थोड़ा बहुत एक्यूरेट नहीं है, लेकिन यही मक्का, फतेह मक्का के वक्त जो है ये तादाद 3000 से जो है वो 10000 हो गए। तो देखिए व्हाट एन एक्सपोनेंशियल इंक्रीज, यू नो, विथ एवरी पासिंग टाइम, और ये कोई बहुत ज्यादा अरसा नहीं गुजरा इनके लिए। और तबुक तबुक आते आते तो देखिए जो ग्रोथ है कितनी टाइम्स है, यानी 10,000 से डायरेक्टली हम कहाँ आ गए हैं, हम 30,000 पर आ गए, देख रहे हैं आप। तो ये 30,000 जो है तादाद है हमारी, और ज्यादा बहुत अरसा नहीं गुजरा है। बदर जो है वो कुरानी केयर 15 में हो रही है, उहुद कुरानी केयर 16 में, बदर टू कुरानी केयर 17 में, ट्रेंच जो है वो कुरानी केयर 18 में, हुदैबिया कुरानी केयर 19 और कुरानी केयर 20 में ये दोनों मौरक पेश आए, ठीक, और अब 21 में जो है गज़वाए तबूक पेश आ रहा है। सो लुक एट द इंक्रीज, यू नो, आई मीन दिस इज फिनोमिनल। यानी एक दावत उठती है वो एक एक नई जमीन सरजमीन पे पहुंचती है, और इतने कम अरसे में जो है वो इतना उसको मैसिव रिस्पॉन्स जो है वो मिल रहा है, दिस इज माइंड बॉगलिंग। और फिर ये कि वो सिर्फ जंग ही नहीं कर रही है, वो सिर्फ फंड रेजिंग ही नहीं कर रही है, वो ऐसे लोग तैयार कर रही है जिनकी जो तरबियत याफ्ता हैं, जो अपना तस्किया करना चाहते हैं,
जो अपने किरदार को जो है ईमान और इस्लाम और एहसान इन उसूलों पर जो है वो इस्तवार करना चाहते हैं। आई थिंक इसी इसी बात को अगर इंसान जो है इस पर गौर करे तो बिल्कुल हैरत ज़दा हम रह जाते हैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो कामयाबी है, ह्यूमन लेवल पे जो कामयाबी है, जिसको अक्ल तस्लीम करती है, जिसको माइंड जो है वो समझ सकता है, वो भी कितनी शानदार है। आप मुझे बताएं, दुनिया में ऐसा ऐसा राइज आई मीन दिस इज सो सो जिसे कहा जाएगा कि बिल्कुल हैरत जमा कर देने वाला। तो अब हम आ गए हैं तबुक में। तबुक में तकरीबन 30,000 के जो है लोग साथ हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के। सो नाउ दिस इज क्लियर राइट। ये कुछ दो तीन ऑब्जेक्शंस थे जो मैं चाह रही थी कि क्लियर हों। और ये भी मैं बताना चाह रही थी यहाँ पर कि देखिए जो इंक्रीज हुआ है जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ लोग जुड़े हैं बदर वन से लेके तबूक तक, उसमें कितना ज्यादा जो है एक एक्सपोनेंशियल ग्रोथ जो है हमें दिखाई दे रही है। अब हमने इस सवाल को भी देखा, ओरिएंटलिस्ट चार्ज को भी देखा कि क्या वाकईतन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो है इम्पीरियलिस्टिक एम्बिशंस थे जिसके तहत आप लोगों के साथ ऑफेंसिव वॉर करने के लिए तैयार हो रहे थे। तो नहीं, ऐसा हरगिज भी नहीं था। हमने देखा कि उस जमाने में सर्वाइवल का तरीका यही था। देयर वाज नो अदर वे हाउ यू कुड सर्वाइव इन योर ओन लैंड। अगर आप जो है ये बर वक्त तदबीर और तदबीरी कार्रवाइयां जो है अगर आप नहीं करते हैं तो बस अब जो है तबूक के हालात कुछ देख लेते हैं। तबूक का ये भी मैं आपको बताना चाहूंगी कि जो उसकी जो सिचुएशन है, हमें रूमियों के वहां यानी रोम नहीं जाना पड़ा। हम जब रूमी कहते हैं कि रूमियों से हमारा मुकाबला हुआ तो हमें लगता है कि हम जजीरतुल अरब से निकल कर जो है हम रोमन एम्पायर उस तरफ चले गए, लेकिन जो अब जहाँ तुर्की और ये सब है, हमको उतनी दूर जाना ही नहीं पड़ा। इसलिए कि अरबों में ही अभी सपोज इफ आई वांट टू डू आई डू सपोज ये हमारा जजीरतुल अरब है और फिर यहीं कहीं से जो है हमारी सॉरी द कॉन्टिनेंट ऑफ अफ्रीका जो है वो स्टार्ट होगा। अब यहाँ पर जो है सपोज अगर हमारा मक्का है और ये है हमारा मदीना, तो मदीना से जो है नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सब आपका जेरूसलम कहीं इस तरफ है जिसपे अभी इनका ही कब्जा है, रोमन्स का कब्जा है। तो हम जो है बस ये बॉर्डर तक ही गए हैं। तबू कुड भी समय वही है। ओके, हम मदीना से निकल के तबूक तक गए। अब यहाँ पर जब पहुंचे हैं तो ये पहुंच आप इससे भी अंदाजा लगाएं कि ये जो सफर की डिटेल्स हैं ये बहुत ज्यादा सख्त थी। अगर हम तबूक के हालात पढ़ें और तबूक के चीजें पढ़ें तो हमें पता चलता है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरतुल तौबा में जो है इसकी बहुत सारी इसके ताल्लुक से जो है आयात नाजिल की हैं जिसका कॉन्टेक्स्ट जो है वो जंगे तबूक है, यानी मुसलमानों को जो है बहुत ही एक बहुत ही मासिव लश्कर का सामना था और बहुत सख्त गर्मी का मौसम था, पानी की जो है वो कमी भी थी और उसमें जो है ने आगे बढ़ना था। अल्लाह रब्बुल आलमीन सूरत तौबा की 38 और 39 नंबर की आयात में फरमा रहे हैं, ए लोगों जो ईमान लाए हो, तुम्हें क्या हो गया है कि जब तुमसे अल्लाह की राह में निकलने के लिए कहा गया तो तुम जमीन से चिमट कर रह गए? क्या तुमने आखिरत के मुकाबले में दुनिया की जिंदगी को पसंद कर लिया? ऐसा है तो तुम्हें मालूम हो कि दुनियावी जिंदगी का ये सब सर्व सामान आखिरत में बहुत थोड़ा निकलेगा। तुम ना उठोगे तो खुदा तुम्हें दर्दनाक सजा देगा और तुम्हारी जगह किसी और को उठाएगा और तुम खुदा का कुछ भी ना बिगाड़ सकोगे, वो हर चीज पर कुदरत रखता है। तो आप देखते हैं कि कैसे दो टोक अंदाज जो है इसमें अख्तियार किया गया है। इससे पहले बहुत ही लीनियंट अंदाज रहा है कुरान करीम का,
पर गज़वाए तबूक के हालात ही कुछ ऐसे थे, हमें जो खतरा दरपेश था उसके लिए बहुत जरूरी था कि अपनी पूरी ताकत जो है वो हम लगा देते। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो है खास तौर पर उन लोगों की मजम्मत की, उन लोगों को क्रिटिसाइज किया, जिन्होंने निकलना क्यों नहीं गवारा किया, इसलिए नहीं कि उनके अंदर ईमान किया या सिंसेरिटी की इस तरह से कमी थी कि वो नऊजुबिल्ला नफाक रखते थे, सिर्फ इसलिए कि वो थोड़ा दुनियावी आराम चाह रहे थे, वो थोड़ा जो है सहूलतें चाह रहे थे। लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, तो तौबा ही की 81 नंबर की आयत में अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमा रहे हैं, पीछे रह जाने वाले अल्लाह के रसूल का साथ ना देने और घर बैठे रहने पर खुश हुए और उन्हें गवारा ना हुआ कि अल्लाह की राह में जान माल से जिहाद करें। उन्होंने लोगों से कहा कि सख्त गर्मी में ना निकलो, इनसे कहो कि जहन्नुम की आग इससे ज्यादा गर्म है, काश इन्हें इसका शऊर होता। सो यू सी हम देखते हैं कि ये बहुत सख्त और दो टोक अंदाज था, और इतनी बड़ी तादाद में लोग निकले। फिर हमने हजरत अबू बकर, हजरत उमर के वाकयात देखे, हमने हजरत उस्मान का कंट्रीब्यूशन देखा कि कितना दिल खोल कर लोगों ने ना सिर्फ अपनी अपना माल मिला, सिर्फ अपनी जान से बल्कि अपने माल से भी कैसे कंट्रीब्यूट किया। फिर बहुत सारे ऐसे लोग थे जो चाहते थे जाना पर उनको सवारी मयसर नहीं थी, जो असलाहत जो है उनके पास नहीं थे। एक अली बिन यजीद के बारे में आता है कि वो एक मरतबा रात में तहज्जुद की नमाज पढ़ने उठते हैं और नमाज पढ़ने के बाद जो है वो रो पड़े और अल्लाह ताला से दुआ करने लगे कि अल्लाह ताला तुमने जिहाद का हुक्म फरमाया और उसका शौक भी लाया है, लेकिन आपने मुझे इतने इतने वसाइल ही नहीं दिए कि मैं खुद तैयारी कर सकूं, और ना ही आपने रसूल सल्लम के को इतनी फरावानी दी कि वो जो है हमारे लिए सवारी का बंदोबस्त कर सकें। तो वो कहते हैं कि मैं जो है तेरी राह में सदका करता हूँ, हर मुसलमान की जान और माल हर तरह से मदद करके। अब ये उनकी ये इनका क्या कहते हैं, इनकी ख्वाहिश थी और ये इन्होंने इस ख्वाहिश का इजहार अपनी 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 दुआ में किया। अब सुबह हुई, सारे लोग जो है फजर की नमाज में जमा हुए, आपसे सल्लम ने पूछा कि किसने रात में सदका किया, तो कोई भी मजमे से नहीं उठा। फिर से आपसे सल्लम ने जो है ये सवाल फरमाया कि किसने जो है ये कौन था। दोबारा आपसे सल्लम इस्तफसार किया, आपसे सल्लम ने दरियाफ़ फरमाया, तो फिर जो है उन्होंने उन्होंने ये अपने आप को पेश किया और कहा कि खुशखबरी हो कि जात की कसम जिसके कब्जे में मेरी जान है, तुम्हारा नाम जो है कबूल की जाने वाली ज़कात में लिख लिया गया। सो दिस इज सो ब्यूटीफुल कि वो शख्स जो इतनी ज्यादा जो है तकलीफ और प्रॉब्लम्स और उठा रहे हैं, उनके लिए जो है ये खुशखबरी दी गई है। कैन आई जस्ट टेक अ लीव फॉर 2-3 मिनट्स, अगर आप Let's I'll just join.
लीजिए। तो हमने देखा कि तबुक के लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान करीम में जिस तरह से दो टोक अंदाज में मजम्मत फरमाई लोगों की जिन्होंने मुनाफ़क़त का रवैया दिखाया, या उन लोगों ने भी जिन्होंने लैक्सिटी दिखाई, तो हमें ये बात पता चलती है कि हमें सिर्फ ये लगता है कि अगर हमने बेईमानी की इस तरह से कि हमारे अंदर इखलास की कमी है, या हमने कुफर किया, तो यही बस जो है काबिल मजम्मत है। हम यहाँ देख रहे हैं तबूक के कॉन्टेक्स्ट में कि ना सिर्फ ये बल्कि कोताही अपने आमाल में, यानी विद गुड इंटेंशन, विद ऑल गुड जिसे कहा जाएगा ईमान और इन सारी चीजों के बावजूद, अगर अमल में, अगर अल्लाह रब्बुल आलमीन के फर्ज अहकामात में हमसे कोताही हो रही है, तो ये जो है काबिले मजम्मत है, हमारे दीन में से जो है नापसंद किया गया है। तो हमने इनका वाकया देखा कि किस तरह से उनकी नियत पर जो है और विथ वेरी जेन्युइन अप्रोच जो है अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उन्हें अता फरमा दिया। इसके बाद जो है कुछ लोग जो बहुत सारे एक्सक्यूजेस लेकर आए थे, उसमें कोई कुछ बहुत ही मजहका खेज एक्सक्यूजेस भी थे। इमेजिन वो एक्सक्यूजेस क्या हो सकते हैं। उस एक्सक्यूज में एक एक्सक्यूज ये था कि एक शख्स थे जिनका नाम था उजरजद बिन कैस। तो उजरजद जो है उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आकर जो है इसलिए रुख्सत मांगी कि मैं तबूक में नहीं आ सकता कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे मेरी कौम बहुत अच्छी तरह से जानती है कि मैं जो हूँ औरतों का बहुत शौकीन हूँ, और ये जो सीरियन या ये जो औरतें हैं ये बहुत ब्यूटीफुल होती हैं, तो मुझे डर है कि मैं अगर इन औरतों को देख लूंगा तो मैं सब्र नहीं कर पाऊंगा। ऑल राइट, तो आप प्लीज मुझे कितने खूबसूरत शॉल में लपेट कर जो है सामने पेश किया जा रहा है कि मेरा तो मेरा मेरा मेरी जो नीयत है वो कितनी पाकीज़ा है कि मैं गुनाह से बचना चाहता हूँ, इसलिए जो है मैं इससे मुझे आप जो है उस रोड दे दीजिए, एक्सक्यूज कर दीजिए। अल्लाह रब्बुल आलमीन सूरह तौबा ही की 49 नंबर के आयत में फरमाते हैं, इनमें कोई है जो कहता है कि मुझे रुख्सत दीजिए और मुझको फितने में ना डालिए, सुन रखो फितने ही में तो ये लोग पड़े हुए हैं और जहन्नुम ने इन काफिरों को घेर रखा है। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन बहुत अच्छी तरह से जानते हैं कि कौन जो है सिर्फ उज्र करने के लिए कर रहा है। उसके बाद हमने कुछ ऐसे वाकयात भी देखे जहाँ लोगों ने सुस्ती और काहली कोताही दिखाई, लेकिन बर वक्त जो है ना उसका एहसास हो गया। उसमें हमने खुसैमा जो है उनका उनका वाकया देखा था पिछले हफ्ते। अब हम देखते हैं कि जब ये काफिला चला है, कितना बड़ा काफिला, वो उस चलने पर भी मैंने आपको खास तौर पर हजरत अली रदी अल्लाह अन्हु का ये वाकया सुनाया था कि हजरत अली रदी अल्लाह अन्हु को अल्लाह के रबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का में जो है सॉरी मदीना में का केयर टेकर बना के रख छोड़ा। अब उस पर बहुत चैमक गोइयां हुई, यानी देखिए ये सारे जो अंडर करंट्स थे ये कितने स्टार्टिंग से ही जो शुरू हो गए थे। हमें लगता है कि हजरत उस्मान रदी अल्लाह अन्हु के की जो है शहादत के बाद या इन सारे वाकयात के बाद जो है ये हालात पेश आए हैं, ऐसा नहीं है। अब देखिए कि जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अली रदी अन्हु से फरमाया कि आप यहीं रहिए, आप ख्याल रखिए, तो जो लोग थे उन्होंने जो है ये उज्र तलाशा, ये उज्र गढ़ा कि अच्छा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है हजरत अली रदी अन्हु को साइड लाइन कर रहे हैं ना, और हजरत अबू बकर सिद्दीक को जो है वो अः प्रमोट कर रहे हैं, तो बहुत मुमकिन है कि आई मीन दैट वाज गिवन इन अ वेरी बैड लाइट। और फिर उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान फरमाया कि अली क्या तुम ये नहीं चाहोगे कि जिस तरह मूसा के लिए हारून थे जिस हैसियत में तुम मेरे लिए हो, लेकिन इससे फर्क ये है कि वो अब मेरे बाद और कोई नबी नहीं आएगा। तो कोई ये ना समझे कि इस स्टेटमेंट से कि हजरत अली रदी अल्लाह अन्हु जो है उनके पास नबुवत ही में भी जो है कुछ दावा है। अब अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो है जो तबुक का जो लश्कर है उनको जो परेशानियां उठानी पड़ी हैं, उसके बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन उनके लिए एज अ रिलीफ जो है सूरत तौबा ही के 117 नंबर की आयत में फरमा रहे हैं, अल्लाह ने माफ कर दिया नबी को और उन महाजरीन और अंसार को
जिन्होंने बड़ी तंगी के वक्त में नबी का साथ दिया है। यानी बताया जाता है, इमाम अहमद की एक रिवायत है कि एक ऊंट पर दो दो तीन तीन आदमी जो है वो सवार थे, और पानी की इतनी शदीद किल्लत थी कि हम सब जानते हैं कि ऊंट के अंदर जो एक सिस्टम होता है जिसकी वजह से ना उसके अंदर पानी स्टोर रखते हैं वो लोग, तो लोग इतने बेहाल हो रहे थे पानी की किल्लत से कि उन्होंने अपने जबकि एक ऊंट आपके लिए इतना प्रेशियस हो गया है, उस कंडीशन में जो है ऊंट को जो है वो लोग काट कर उसके अंदर जो पानी स्टोर था उसे जो है इस्तेमाल कर रहे थे। तो वो एक बहुत इकोनॉमिकली जो है एक बहुत ही जिसे कहा जाएगा नुकसानदेह हिकमत अमली थी है। लेकिन इंसान अगर प्यास लगी है और उसकी इतनी शिद्दत है, उससे यानी आप अंदाजा लगाएं कि कितनी शिद्दत थी और कितनी ज्यादा जो है वो मजबूरी थी। अब्दुल इब्न अब्बास ने के जब ये रिवायत आती है कि हजरत उमर से कहा गया, उनसे पूछा जाता था कि उस तंगी के बारे में बताइए जो आपको जंगे तबुक के वक्त जो है वो बर्दाश्त करनी पड़ी। तो हजरत उमर रदी अल्लाह अन्हु जो है वो फरमाते हैं कि एक हम लोग जो है तबुक के लिए जा रहे थे, फिर एक जगह हमने पड़ाव किया एक मंजिल पे, और हमें इतनी प्यास लग चुकी थी कि हमें लग रहा था कि अब जान नहीं बचेगी। हमें ये कोई कोई आम हवाई तरह बेसब्रे लोग नहीं है ना, बहुत अजम वाले हैं, तो उनका ये हाल हो रहा है। तो यहाँ तक कि आदमी अपना ऊंट जबा करके इसके पेट से पानी निकाल कर पीने पर मजबूर हो गया, तब भी कलेजा ठंडा नहीं होता था, यानी वो गर्मी थी कि किसी हाल में खत्म नहीं होती थी। हजरत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह अन्हु ने अल्लाह के रसूल सल्लम से अर्ज किया कि या रसूल सल्लम, अल्लाह ताला ने आपकी दुआ में भलाई रखी है, तो आप जो है हमारे लिए हम सबके लिए जो अल्लाह ताला से दुआ फरमाई है। आप ने फरमाया अच्छा तुम ऐसा चाहते हो, तो उन्होंने अर्ज किया हाँ। तब आप ने अपने हाथ आसमान की तरफ उठाए और उस वक्त तक नीचे नहीं किए जब तक के बारिश नहीं होने लगी। अब लोगों ने जो अपने बर्तन खूब भर लिए और जैसे सैराब हो गए, ये इब्ने कसीर ने रिवायत की अपनी तारीख में। और जब ये लश्कर आगे बढ़ा तो देखा कि जहाँ ये लोग बस उस वक्त उस जगह जहाँ रुके थे वहां पर तो बारिश हो रही थी, लेकिन आगे बढ़ के देखे तो बिल्कुल सूखा था, यानी कहीं और कहीं बारिश नहीं हुई थी। अब देखिए इस किस्म के मौजजात को देखकर भी जो है कुछ मुनाफिक ऐसे थे जो इस वाक्य पर ये कमेंट करते हैं कि अरे भाई ये तो एक दिस इज जस्ट बाय चांस, यू नो, एक गुजरता हुआ बादल था जो यहाँ आकर रुक गया। अब हम देखते हैं कि इस सफर में मुसलमान जो थे वो समूद के मिस्किन से भी गुजरे, यही इलाका है यू नो जहाँ पे समूद आबाद थे, कौम समूद, और उनके बाकियात जो हैं वो अभी भी हैं, उनके पहाड़ों में तराशे हुए बड़ी बड़ी इमारतें जो हैं वो आज भी वहाँ मौजूद हैं, जिसे आई थिंक अब सऊदी गवर्नमेंट जो है बहुत प्रमोट कर रही है एज अ टूरिस्ट डेस्टिनेशन। लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो उस्वा था वो ये था कि ऐसे इबरत के ये सारे मकामात जो है, हिस्ट्री इज अ सोर्स ऑफ इबरत फॉर बिलीवर्स, सबक लिया जाएगा इनसे, इनको जो है अमेजमेंट का जरिया या तफरी का जरिया जो है वो हमारे हमारी रिवायत में नहीं बनाया जाता। अब इन सारे मकामात से जो है जब गुजर रहे थे तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि देखो इन लोगों के मिस्किनों में ना दाखिल होना जिन्होंने अपने आप पर जुल्म किया था, सिवाय इसके कि तुम रो रहे हो ताकि तुम पर भी वही अजाब ना नाजिल हो जाए। तो इस बात से आप ने सख्ती किससे जो है मना फरमाया है कि इसे अम्यूजमेंट का यानी दूसरों के बाकियात और दूसरों की तबाहियों को जो है हम अपने एंटरटेनमेंट का जरिया बनाए, ये हाँ ये हमारे लिए इबरत का सामान जरूर हो सकता है। और दिस इज लाइक मैं जो है एक जेल से गुजरू जहाँ पर एक फांसी देने की जगह पे लोगों को जो है फांसी दी जा रही है, और मैं वहां से जो हंसते हुए गुजर जाऊँ, तो ये कितना एक गैर अखलाकी जो है वो तर्ज अमल होगा, राइट? उसके लिए मुझे किसी को कन्विंस नहीं करना पड़ेगा कि आप कैसे यहाँ से हंसते हुए गुजर सकते हैं ना, किसी को फांसी दी जा रही है या किसी के साथ जो है इस किस्म की सजाएं दी जा रही है, तो ये बिल्कुल वैसी ही एनालॉजी है। हजरत जाबिर रदी अल्लाह अन्हु की रिवायत है कि जब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिज्र के मकाम से गुजरे तो आपने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया कि देखो मौजजात ना मांगा करो, निशानियां जो है ना मांगा करें, अल्लाह ताला से
अल्लाह ताला से शर्त मत लगाया करो कि अल्लाह आप ऐसा करेंगे तो मैं ऐसा कर दूंगी, अल्लाह से सौदेबाजी ना किया करो। तो यहाँ पर फरमाया मौजजात ना मांगो। सौलेह अलैहि सलाम की कौम ने निशानी मांगी थी तो अल्लाह ताला ने एक ऊँटनी भेज दी थी जो उस रास्ते से गुजरती थी। वो एक दिन उनका पानी पीती थी और एक दिन वो लोग उसका दूध पीते थे। उन्होंने उसे मार डाला, तब उन्हें एक चीख में आ लिया। चीख यानी अजाब जो है वो साउंड की शक्ल में आया था ना, इमेजिन साउंड कुड बी अजाब। एंड यू विल बी शॉक्ड यू नो कि कुरान करीम ने जहन्नुम का जहां पर डिस्क्रिप्शन किया है और जो भी जो है वर्ड्स एम्प्लॉय किए हैं कुरान करीम ने जहन्नुम को डिस्क्राइब करने के लिए, उसमें एक जो बहुत स्ट्रॉन्ग एलिमेंट हमें नजर आता है वो साउंड का, कि उसमें चीख है, उसमें पुकार है, उसमें आह बका है, उसमें ऐसा डेफिनिंग साउंड है। सो राइट फ्रॉम द टाइम व्हेन द कयामत कम्स, समथिंग यू नो विद आर सॉट, समथिंग विद आर लिसनिंग, कि वो सबसे पहले जो है वो इफेक्ट हो रही है। और जहन्नुम के डिस्क्रिप्शन में जो है ये एक बहुत जिसे कहा जाएगा कि एक बहुत ही एविडेंट एलिमेंट है। तो कौमे समूत पर जो है एक चीख ने, यानी अजाब ने जो चीख के शक्ल में उन्हें आ लिया, और उनमें से जो भी जेरे आसमा मौजूद था उसे अल्लाह ताला ने नीस्तो नाबूद कर डाला। अल्लाह रब्बुल आलमीन जो है हमें हिस्ट्री से इबरत लेने वाला बनाए, और अल्लाह ताला हम कभी जब कभी ऐसे मकामात से गुजरे जहाँ लोगों की तबाहशुदा यू नो मकानात हैं, तो अल्लाह ताला हमें हमारे दिलों को नरम फरमाए, हमें हमें जो है चौकन्ना होने वाला, और ये हमें जो है अल्लाह रब्बुल आलमीन की याद और आखिरत में अकाउंटेबिलिटी की याद दहानी जो है ऐसे मकामात करवाए। अब देखिए मुसलमान तो तबुक पहुंच गए लेकिन रूमी नहीं आए, रूमी जो है वो छुपे हुए थे। और अब ये क्यों छुपे हुए थे, इसकी बहुत सारी जो है वजूहत हो सकती है, लेकिन हम उसमें नहीं जा रहे। नाउ वी आर जस्ट लिमिटिंग आवर सेल्फ विद द फैक्ट के आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बायोग्राफी जब मैं पढ़ रही हूँ तो वो कौन सी चीजें हैं यू नो। तो अब इसके बाद व्हाट इज द नेक्स्ट स्टेप, हम देखते हैं कि ये तबूक जो है कुछ इलाके हैं यू नो तबूक से और थोड़ा नॉर्थ में है, माय माय अल्हम्दुलिल्लाह तबूक से यहाँ पर नॉर्थ में, दैट इज कॉल्ड एज दुमतुल जंगल। अब ये सारा इलाका जो है ना ये ईसाइयों रोमियों के ही जेरे जिसे कहा जाएगा के हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीना वापस लौटे हैं तो आपसे सल्लम ने जो है कोस्टल रूट, यहाँ से आपसे सल्लम वापस मदीना आया कोस्टल रूट से, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत खालिद बिन वलीद को जो है दुमतुल जंदल और इन सारी जगहों पर और आसपास के जो इलाके थे उनसे जो है अलायंसेस कर लिए। ये लोग जो है रोमियों के जीरे असर थे, ईसाइयों के जीरे असर थे। अब जो है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे मुआहदात किए और खुद हजरत खालिद बिन वलीद को जो है कुछ मोरक्कों पर रवाना किया गया, और फिर जुमतुल दंदल से वापस जो है खालिद बिन वलीद वापस मदीना आए हैं। और यहाँ सब जुमतुल दंदल है या तेमा है, ये एला है, यहाँ इन सारे मकामात पर जो है मुसलमानों की सुलह की जो है वो सुलह फरमाई, यानी ऐसा नहीं किया कि चलो अब हम आप 30,000 का लश्कर लेकर आए तो कुछ ना कुछ इससे काम ही निकाल ही लें, चलो रोम ही नहीं आया हमसे मुकाबला करने तो चलिए इन सारे लोगों को जो है उखाड़ते हुए चले और तबाह करते चले। नहीं, इतनी बड़ी तादाद फौज की लेकर भी आए हैं और जब दुश्मन नहीं आया तो अब आपसे सल्लम ने क्या कि कूच फरमाया और बस कुछ तो खालिद बिन वलीद और कुछ टुकड़ियों को जो है रवाना किया, उन्हें भी सुलह जो मुहिमों पर जो है रवाना किया कि वो जो है सुलह करें। तो इस तरह हम देखते हैं कि तबुक का जो खात्मा जो है, तबुक इज वेरी सिमिलर टू खंदक, जिस तरह से खंदक में जो है मुसलमानों की बड़ी सख्त आजमाइश हुई आगाज में और हमें लग रहा था कि हम बेसरो सामान की हालत में कैसे मुकाबला करेंगे इतनी बड़ी फौज का, और उसकी तैयारी में भी बड़ी परेशानी उठाई मुसलमानों ने, लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कैसे यू नो इतनी मासिव तादाद में जो दुश्मन आए थे उन्हें यूं चुटकियों में जो है हवा कर दिया। इसी तरह से तबूक के लिए भी हम देखते हैं कि इतना बड़ा लश्कर लेकर जो है आपसे सल्लम एक इनसे मदीना के जो है सरहद पर पहुंच रहे हैं ना, जिस दरबुल अरब के तकरीबन वेरी क्लोज टू सीरिया,
और ये इतना और एक इतना मुश्किल गुजार जो है सफर करके पहुंचे हैं, और जो है वहां पर दुश्मन जो है वो कन्फ्रंटेशन नहीं हुई, और बहुत ही आसानी से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो है हमें वहां से जो है हम वापस आए हैं। तो एक बात जो आपसे सल्लम की सीरत हम पर बहुत आया कर दी है वो है तदबीर। ऑल्दो अल्लाह रब्बुल आलमीन के कलमा कुन से हर कुछ सब कुछ हो सकता है, क्या जरूरत थी ना मुसलमानों को इतना झंझट उठाने की, 30,000 का लश्कर लेके चलते और इतनी परेशानियां रास्ते में उठाते, मजे से बैठे रहता ना मदीना में। लेकिन ऐसा नहीं हुआ ना, अल्लाह ताला तो ऑलरेडी जानते थे कि तबुक में क्या होगा, तो वो तो तकदीर थी ना, तो इतनी तकलीफ उठाने की क्या जरूरत थी। उसकी जरूरत ये थी कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमारी तकदीर जो है उसका एक हिस्सा हमारी तदबीर के तहत रखा है, हमारे अमाल के जेर असर रखा है, हमारी अपनी चॉइसेस के जेर असर रखा है। अल्लाह रब्बुल आलमीन वहुआ अला कुल्ले शैइन कदीर है, और अल्लाह रब्बुल आलमीन जो है वो हमें हमारे अमाल के जरिए, हमारी नियात के जरिए जो है वो जांचता रहता है। अब आप नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है ने देखा कि जब रूमी जो है वो नहीं निकल रहे हैं कॉन्फ्रेंटेशन के लिए, लड़ाई के लिए, तो फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है मदीना मुनव्वरा वापस लौटने का फैसला किया। आपसे सल्लम अभी दूर ही थे नो के इसके आसार आपसे सल्लम पर जो है वो वारिद हो रहे थे। आपने फरमाया, आपने इस मकाम यानी इस मौके पर फरमाया कि तायबा है ये जगह जो है मदीना को, आपने सल्लम तायबा फरमाया यानी खुशगवार मकाम है, और ये अहद पहाड़ है जो हमसे मोहब्बत करता है और हम इससे मोहब्बत करते हैं। लोगों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद के बारे में सुना तो औरतें और बच्चे जो हैं खुशी से बाहर निकल आए, और बहुत ही खूबसूरत अंदाज में जो है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का और मुसलमानों का जो है वो वेलकम किया गया। अब इसके बाद अल्लाह के नबी सल्लम जो वापस भी आ रहे थे तो आप सल्लम ने कमेंट फरमाया कि बहुत सारे लोग ऐसे थे जो तुम्हारे साथ शरीक होना चाहते थे लेकिन अपने रिसोर्सेज और वसाइल की कमी की वजह से जो है तुम्हारे साथ ना हो सके। लेकिन उनके ताल्लुक से आप सल्लम ने फरमाया कि मदीना में कुछ लोग ऐसे हैं कि तुमने कोई मुसाफिर नहीं तय की जिसमें वो तुम्हारे साथ ना रहे हो। लोगों ने अर्ज किया रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना में रहते हुए भी, यानी वो तो मदीना में थे तो उन्होंने क्या हमारे साथ सफर किया। आपने फरमाया मदीना में रहते हुए भी उन्हें मजबूरी ने रोक लिया था, ये बुखारी की हदीस है। तो गर्ज ये कि वो लोग जिनको ये गम खाया जा रहा था कि ना अपने वसाइल की कमी की वजह से हम नहीं शरीक हो सके, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी इज्जत अफजाई फरमाई और उनके लिए जो है इस गम अलम से जो है निकलने के लिए एक एक राह निकाल दी। अब बहुत सारे लोग अभी जब मुसलमानों का लश्कर फतेहयाब होकर आया और एक ऐसी जगह से फतेहयाब होकर आया, तो बहुत सारे लोग जो रह गए थे और इसलिए रह गए थे कि कौन जाए, और इसलिए भी रह गए थे कि यहाँ से लौट कर आना जो है थोड़ा खतर ना ये नामुमकिनात में से है, इसलिए भी नहीं गए थे। तो अब जो है वो आए माजरत करने के लिए, कुछ 80 से ज्यादा लोग थे जो मदीना मुनव्वरा में मस्जिद में जो आपसे सल्लम से माजरत करने आए। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी एलानिया माजरत को कबूल फरमाया और ये भी फरमाया कि अल्लाह इनको माफ फरमाए और दिलों का हाल अल्लाह ताला ही जानता है। फिर कुछ ऐसे लोग थे जो जिन्होंने इन सारे लोगों के साथ जो एक्सक्यूज नहीं किया। हमने काब बिन मालिक का देखा कि वो आए और उन्होंने आपसे सल्लम से फरमाया कि अल्लाह के नबी सल्लम मेरे पास स्किल्स भी हैं, मैं बहुत अच्छी तरीके से अपने उजरात जो है वो पेश कर सकता हूँ, लेकिन मैं आज झूठ बोल के आपके सामने तो उज्र बनाकर निकल जाऊंगा, लेकिन अल्लाह के यहाँ मैं क्या करूंगा। तो इसलिए जो है मैं आपसे बताना चाहता हूँ कि ये मेरी लैक्सिटी या मेरी कोताही थी, मेरी सुस्ती काहली थी जिसकी वजह से जो है मैं इसमें नहीं आया। मैंने सोचा कि मैं अब निकलूंगा, और फिर वो वक्त पूरी तरह से जो है मेरे मेरे कब्जे कुदरत से निकल गया, और मैं चाह कर भी जो है फिर मुझे समझ आ गया कि मैं कितना ही
तेज क्यों ना चल लूं, मैं जो हूँ लश्कर को और आप को जो है वो नहीं पहुंच पाऊंगा, और इस तरह से जो है मैं इस गजबे में शरीक नहीं हुआ। और वो ये साफ कहते हैं कि मैं जानता हूं कि मेरे सच बोलने पर आप मुझसे नाराज होंगे, लेकिन मुझे अल्लाह ताला से जो है माफी की उम्मीद है। अब आपसे सलाम फरमाया कि ठीक है, बात तो तुमने सच्ची बोली है, लेकिन अब जो है यहाँ से उठ जाओ, यहाँ तक कि खुद अल्लाह तुम्हारे बारे में जो है कोई फैसला नाजिल फरमाए। और इनका जो वाकया है उसमें आता है कि लोग बड़े उनके पीछे पीछे आए और उनको बुरा भला बोलने लगे कि तुम बेवकूफ हो, पागल हो, जो ऐसी हरकतें कर रहे हो, जाओ इतने सारे लोगों ने एक्सक्यूज किया है, तुम भी कर लो, ये क्या है ना, तुम खुद अपने मुंह से जाके ये कह रहे हो। अब जिस तरह अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दूसरों के लिए दुआ की मगफरत की, तुम्हारे लिए भी दुआ फरमाते तो तुम्हारी भी तुम्हारे लिए भी जो ये बस हो जाता, काफी हो जाता। अब आप फरमाते हैं कि लोग जो है उनको बराबर बुरा भला कहते रहे, यहाँ तक कि जो है वो सोचने लगे कि अच्छा शायद मैंने कोई गलत हरकत कर दी। फिर उनके जहन में ख्याल, उन्होंने पूछा किसी और ने भी ऐसा किया, तो लोगों ने कहा दो और लोग हैं जिन्होंने तुम्हारी तरह ही किया है कि इन्होंने आके सच सच बोल दिया, यानी कोई एक्सक्यूज नहीं बनाया। तब फिर तो आप कहते हैं कि अच्छा ठीक है, तो फिर अब मैं भी जो हूँ अपने मौकफ पर जमा रहूंगा। आता है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो इनका पूरा सोशल बॉयकॉट कर दिया, और ये बॉयकॉट जो है तकरीबन 40 दिन से भी ज्यादा रहा, यानी 50 दिन के बाद जो है उनके हक में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आयतें नाजिल की, और ये वक्त जो है उनके लिए बहुत सख्त था। और ये खुद तो कोई बेईमान शख्स थे नहीं, ये सारे ऐसे लोग थे जिन्होंने बदर में, और इनके ये तो ये थे कि ये तो खुद अकबा में भी जो है वो शामिल हो चुके थे, तो इन लोगों की इखलास पर तो कोई क्वेश्चन मार्क ही नहीं था। लेकिन जो ये जो बॉयकॉट था ये इनके लिए बड़ा ही दिलसोज वाकया हुआ, और फाइनली जो अल्लाह रब्बुल आलमीन की जानिब से जो है ये इनके लिए आयतें नाजिल, इसी असना में जबकि इनका बॉयकॉट जारी था, गस्सानियों की जानिब से उनको खत भी मिला कि देखो हमें पता चला है कि तुम्हारे साथी, तुम्हारे लीडर ने तुम्हारे साथ क्या किया है ना, तुमको बैनिश कर दिया, तुम्हारा बॉयकॉट कर दिया, तुम हमारे पास आ जाओ ना। तो वो कहते हैं कि ये भी एक नई आजमाइश, एक नई मुसीबत थी, इसे मैंने चूल्हे में जला दिया। और एक वक्त ऐसा भी आया कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ऐसा लगा कि आपसे सल्लम उनकी वाइफ को भी जो है कह देंगे कि तलाक दे दो, यानी ना उनसे हर हर किसी से जो उनका रिश्ता जो नाता कट जाएगा, लेकिन ये तो नहीं कहा फरमाया आपसे सल्लम ने, लेकिन उन्होंने अपनी वाइफ को उनकी अम्मी के घर भेज दिया। अब फाइनली जब अल्लाह रब्बुल आलमीन की जानिब से जो है ये खुशखबरी आई है, तो बहुत ही इंटरेस्टिंग नरेशन है जो काब ने रदी अल्लाह उन्होंने पेश किया है, कि वो सारी रवैये, वो सारी बॉडी लैंग्वेज जो आप सल्लम की ऑब्जर्व किया करते थे ना उस पूरे दौर में, कि वो नमाज पढ़ने जाया करते थे, और जब नमाज में मैंने वो इंटेंटली आप सल्लम की तरफ देखा करते थे, आप सल्लम कुछ बोल फरमा दें, कुछ कह दें, एक लफ्ज या कैसी नजरों से ही देख लें, लेकिन आप सल्लम बिल्कुल जो है उनकी तरफ नहीं देख रहे होते, और जैसे ही वो अपना ध्यान आप सल्लम से हटाते हैं, आप सल्लम बड़ी इंटेंटली उनकी तरफ देखने लगते हैं, और उनका एहसास होता है कि जब मैं आप सल्लम की तरफ मुतवज्जो नहीं होता हूँ तो आप सल्लम मेरी तरफ देख रहे होते हैं, और आप सल्लम अगर कभी देखते भी तो बड़ी ही गुस्सैली और खशमगीन निगाहों से जो है उन्हें देखते हैं, कोई मोहब्बत या कोई इस किस्म का तासुर नहीं होता। और वो कहते हैं कि मुझे ऐसा लगा था जैसे जिंदगी जो है दुनिया मुझ पर तंग हो गई। अब जब ये आयतें नाजिल हुई और लोगों ने जो है खुशखबरी सुनाई है और लोगों ने आके मुबारकबाद दी, ये मस्जिद नबी में दौड़ते हुए कि आपसे सल्लम को सलाम किया, आपसे सल्लम ने फरमाया, आपसे सल्लम का चेहरा खुशी से दमक रहा था, तो आप फरमाते हैं जब आपसे सल्लम बहुत खुश होते थे तो वो खुशी जो है आपसे सल्लम के चेहरे से ऐसे दमकती थी, ऐसा लगता था जैसे जैसे चांद दमक रहा है। सो इट वाज सो एविडेंट ऑन हिज फेस, और आपसे सल्लम ने इन्हें खुशखबरी दी और कहा कि तुम आज जो है तुम्हारी जिंदगी का सबसे जो है बेहतरीन दिन है, कि ना उसके बाद जब तुम्हारी अम्मा ने तुम्हें पैदा किया था ना। अब ये भी इतने खुश हुए कि ये कहने लगे कि अल्लाह के रबी सल्लम, अल्लाह ने मेरी तौबा कबूल फरमाई, तो अब जो है मैं अपना सारा माल अल्लाह की राह में सदका कर दूंगा। आप सल्लम, नहीं, इसकी जरूरत नहीं है, कुछ माल अपने लिए रोके रखो,
यही तुम्हारे लिए बेहतर है। तो वो कहते हैं कि अच्छा ठीक है, जो खैबर में जो हिस्सा मुझे मिला है मैं वो माल रोके लेता हूँ। और फिर जो है उन्होंने कहा कि चूंकि अल्लाह ताला ने सच बोलने पर जो है मेरी बरात जो है वो नाजिल फरमाई है, तो मैं कसम खाता हूँ कि मैं जो कभी भी जब तक मैं जिंदा रहूंगा मैं हमेशा सच बोलूंगा। तो ये कहते हैं कि खुदा की कसम मुझे नहीं मालूम कि सच बोलने पर अल्लाह ताला ने किसी मुसलमान को तब से आज तक आजमाइश में डाला हो। खुदा की कसम मैंने तब से आज तक कभी झूठ बोलने का इरादा नहीं किया, और मुझे उम्मीद है कि जब तक जिंदा रहूं अल्लाह ताला मुझे इससे बचाएगा। अल्लाह ताला सूरह तौबा की 117 से 119 नंबर की आयत में अल्लाह ताला फरमाते हैं, अल्लाह ने माफ कर दिया नबी को और उन महाजरीन अंसार को जिन्होंने बड़ी तंगी के वक्त में नबी का साथ दिया। अगरचे इनमें से कुछ लोगों के दिल कजी की तरफ माइल हो चुके थे, मगर जब उन्होंने कुछ कजी का इत्तबा ना किया बल्कि नबी का साथ दिया तो अल्लाह ने उन्हें माफ कर दिया। बेशक उसका मामला उन लोगों के साथ शफकत और मेहरबानी का है, और उन तीनों को भी उसने माफ किया जिनके मामले को मुलतवी कर दिया था। जब जमीन अपनी सारी वसत के बावजूद उन पर तंग हो गई और उनकी अपनी जानें भी उन पर बार होने लगी और उन्होंने जान लिया कि अल्लाह से बचने के लिए कोई जाए पना खुद अल्लाह ही के दामन रहमत के सिवा नहीं है, तो अल्लाह अपनी मेहरबानी से उनकी तरफ पलटा ताकि वो उसकी तरफ पलट आए। यकीनन वो बड़ा माफ करने वाला और रहम फरमाने वाला है। ऐ लोगों जो ईमान लाए हो अल्लाह से डरो और सच्चे लोगों का साथ दो। क्योंकि जो झूठ बोलने वाले थे उनके लिए जो है अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरह तौबा ही की 95 से 96 नंबर की आयत में फरमाया, तुम्हारी वापसी पर ये तुम्हारे सामने कसमें खाएंगे ताकि तुम उनसे सरफे नजर कर लो। तो बेशक तुम उनसे सरफे नजर ही कर लो, क्योंकि ये गंदगी है और इनका असली मकाम जहन्नम है जो इनकी कमाई के बदले में उन्हें नसीब होगी। ये तुम्हारे सामने कसमें खाएंगे ताकि तुम उनसे राजी हो जाओ, हालांकि अगर तुम उनसे राजी हो भी गए तो अल्लाह हरगिज ऐसे फासिक लोगों से राजी ना होगा। तो ये थी वो डिटेल जंग तबूक की, उसकी उसकी तफसीलात। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है कि अल्लाह ताला जो भी आजमाइशें हमारी जिंदगी, अल्लाह पहले तो हमें आजमाइशों से जो है बचा, हमें फितनों से बचा, और अगर जो आजमाइश हमारी तकदीर कर दी गई है अल्लाह ताला, तो उसमें हमें ईमान की ऐसी मजबूती अता कर, ऐसा सब्र और हौसला दे कि हमारे लिए उसमें से जो पार होना आसान हो जाए। अल्लाह ताला हमें नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों का इत्तबा करने वाला बनाए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की से मोहब्बत करने वालों में अल्लाह ताला हमें शामिल फरमा दे, हमें और हमारी जुर्रियत को अल्लाह ताला आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कैंप में शामिल फरमा दे आखिरत के दिन। आमीन सुम आमीन वाखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। जजाक अल्लाह व शुक्रन سبحان الله وبحمده سبحانك اللهم نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. جزاك الله شكرا.